दोस्तों, आज का ये हमारा वीडियो है सी वी जेड की है स्ट्रीम। ये है सी वी जेड एक्सट्रीम। ठीक है, इसमें हम क्या करेंगे, इसका काम है इंजन का। गाड़ी चल चुकी है, काफ़ी मीटर बंद है इसका 44,597 है। 1 लाख पार हो चुकी है गाड़ी ये कस्टमर के हिसाब से। इस पर क्या हो रहा है, स्टार्ट करते हैं पहले गाड़ी अपन। ये पिस्टन डंडा आ रहा है इसका और आयल खा रही है गाड़ी। इसका अपन खोलेंगे सिंपल अभी हेड और ब्लॉक खोल के देखते हैं अपन क्या रंग में प्ले है या नहीं है और कितना खर्चा आएगा, क्या क्या सामान डलेगा, बताएंगे आपको। आप लोग चैनल पर नए हों सब्सक्राइब जरूर करना।